देखिए, भारतीय रेलवे दुनिया की चौथी सबसे बड़ी रेल सेवा है। इससे हर दिन करोड़ों लोग सफर करते हैं, लेकिन रेलवे से जुड़ी कई बातें हैं जो लोगों को पता नहीं होती हैं। अब सवाल यह आता है कि ट्रेनों के डिब्बे के पीछे एक्स का निशान बना क्यों होता है। बहुत ही गजब की जानकारी देंगे हम इस वीडियो में, इसीलिए हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दरअसल भारतीय रेलवे के अनुसार इस निशान को हमेशा रेलवे के आखिरी डिब्बे के पीछे ही बनाया जाता है। इसका मतलब होता है कि ये इस ट्रेन का आखिरी डिब्बा था। इससे स्टेशन मास्टर और अन्य रेलवे अधिकारियों को काफी मदद मिलती है। वह इस निशान के जरिए ही जान सकते हैं कि रेलवे पूरी तरह प्लेटफॉर्म पर आ चुकी है और अब कोई डिब्बा पीछे नहीं रह गया है।